बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये काले मुँह वाला सियालकोटी कबूतर है जी, इसके पाँव में ब्लैक रिंग है और इसके साथ ये हमारा सियालकोटी बटेरा कबूतर, इसके साथ फिर आ गया अली वाला पठा, ये काले मुँह वाला आ गया, और ये अली वाले कबूतर के साथ है ये जी मोतियों वाला चूहा कबूतर। ये बटेरा कबूतर है, बड़ा शानदार माशाल्लाह।